मैं तो हैरान हो गया कि रुड़के दे विच अज कई पिंडां दीआं पंचायतां आ गईआं, तुसीं सारे इकट्ठे होके बैठे हो, नशा बंद हो के रहूगा। मैं बधाई दिंदा नशा विरोधी फ्रंट रुड़के वालिआं नूं, तुसीं मोड़ी कट्टी है, यह पिंड वस जाणा। विदेशां दे विच बैठ के भी बहुत सारे लोग कहिंदे जी पंजाब च कख नहीं, जे पंजाब च कख भी ना हुंदा तां वर्दियां पा के कौन बैठा हुंदा। जदों तक थोड़े वर्गे लोग पंजाब च मौजूद ने, उन्नी देर पंजाब नूं उपर आउण तों कोई रोक नहीं सकदा। पंजाब जिन्ना कु थल्ले जाणा सी चले गया, हुण इहदे उठण दा वेला। कोई ताकत नहीं नशा रोक सकती, तुसीं रोक सकते हो, थोड़ा एका रोक सकता है। प्राइम एशियन टीवी तो उगे पत्रकार परमप्रीत सिंह जी बाट, SHO साहिब गुराया, डॉक्टर JP सिंह सेहत विभाग तो, और उन्हां दी टीम बादशाह दे रिश्तेदार, वख वख पिंडां तों सरपंच साहिबां जिहड़े पहुंचे आ, मैंबर पंचायत पहुंचे आ, जां मोहतवार सज्जन साडे वीर पहुंचे आ, इधर साडियां मातावां भैणां ते पिंड दे नगर निवासी इस नशा विरोधी फ्रंट वालों यह उपराला किया गया भी असी एक सैमीनार करिए, और इस सैमीनार विशेष तौर पर जिहड़ियां संगतां पहुंचे ने, साडे मुख मेहमान पहुंचे ने, मैं एक बार फिर इन्हां नूं सब तो पहला नशा विरोधी फ्रंट रुड़का क्लब वालों जी आया कहना। इस फ्रंट की जरूरत क्यों पई, मैं बहुता विस्तार च नहीं जाना। तुसी सारे जानते हो कि पंजाब जो नशे के संबंध हालात ने, और रोज़ अखबारों में टैलीविजन पर जिहड़ियां खबरां पढ़ते हैं, जिहड़ा सिंथेटिक नशा है जिन्हें हजारां ने पंजाब च लखां दी गिणती च जिहड़े उह घर तबाह कर दिते, कईआं साडीआं भैणां दे सुहाग जिहड़े आ उह सिर तों चले गए, कईआं भैणां दे वीर, कईआं मावां दे पुत्त, ते हुण तां उदों वी अग्गे गल वध गई। देख कई साडीआं बेटियां साडीआं भैणां उह वी इस नशे दी दलदल विच मसरूफ हो गईआं, फस गईआं, जिहदे करके साडे पिंड विच बड़ी चर्चा सी। उस चर्चा तों भी इत्थे नशा बिक रहा है, नशे के नौजवान आदि हो रहे हैं, नुकसान हो रहे हैं, कई पिंड विच मौतां हो गई, तद असी एक सलाह दी, एक योजना बनाई है जे तहत पहले असी पिंड च नुक्कड़ मीटिंगां करके इस गल की तैयारी की गई भी जे लोग उठन, नाल प्रशासन होवे, नाल सेहत संभाले ते मीडिया होवे, फिर लाजमी है इस नशे तों निजात पाई जा सकती है। एक कंसैप्ट
ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੀ ਅਸੀਂ ਨੁੱਕੜ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਬਾਦਮੀਆਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਿੰਡ 'ਚ ਇੱਕ ਚੇਤਨਾ ਰੈਲੀ ਕੱਢੀ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਯੂਥ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਹੋਣ, ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਗੱਲ ਦੇ ਮਦਈ ਹੋਣ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਉਹ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਦੇ ਆਈ ਕਾਰਡ ਬਣਾਏ, ਔਰ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੀਵੀਆਂ ਜਾਸੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਤਿਆਗ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਡੀ ਸਮਝ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਇਸ ਲਈ ਤਹੀਆ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਇਹਨਾਂ ਪਿੰਡ 'ਚੋਂ ਰੁੜਕਾ ਕਲਾਂ 'ਚੋਂ ਇਹ ਨਸ਼ੇ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਨਸ਼ਾ ਮੁਕਤ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਇਹ ਤਹੀਆ ਸੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹਿਲਜੁਲ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਉਹ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਵਿਕਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਪਿੰਡ 'ਚ ਘਟ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਲਈ ਸੈਮੀਨਾਰ ਕੀਤਾ ਵੀ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਸਿਹਤ ਸੇਵਾਵਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਪ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਉਹਦਾ ਮੰਤਵ ਆ ਵੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੌਹਾਂ ਅਦਾਰਿਆਂ ਦਾ, ਚੌਹਾਂ ਥੰਮਾਂ ਦਾ ਵਰਤੋਂ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਸੈਮੀਨਾਰ ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸਹਾਈ ਹੋਵੇ, ਸਿਹਤ ਸੇਵਾਵਾਂ ਵੀ ਸਹਾਈ ਹੋਣ, ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਵੀ ਸਹਾਈ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਆਮ ਲੋਕ ਜੇ ਉੱਠ ਖੜਨ ਤਾਂ ਗਰੰਟੀ ਆ ਵੀ ਨਸ਼ਾ ਮੁਕਤ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਏਰੀਆ ਇਹ, ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਸੱਦਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨਗੇ। ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਸ਼ਾ ਮੁਕਤ ਕਰਨ ਲਈ। ਉਹ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪਰਮਵੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਠ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨਗੇ ਔਰ ਸੁਚੇਤ ਕਰਨਗੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਸ਼ਾ ਮੁਕਤ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀਆਂ ਪੰਚਾਇਤਾਂ, ਮੈਂਬਰ ਪੰਚਾਇਤ, ਰੁੜਕਾ ਨਿਵਾਸੀ ਅਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਠ, ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੀ ਵੀ ਤੋਂ, ਜਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਅਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਚੈਨਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਪਣਾ ਵਧੀਆ ਅਤੇ ਚੰਗਾ ਅਗਾਂਹ ਵਧੂ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਐੱਸ ਐੱਚ ਓ ਗਰਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐੱਸ ਪੀ ਡੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੀ, ਉਹ ਐੱਸ ਐੱਚ ਓ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸ ਦੇਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਸੀ, ਪਰ ਡੀ ਜੀ ਪੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਆ ਗਈ ਜਿਹਦੇ ਤਹਿਤ ਡਿਪਟੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਅਤੇ ਐੱਸ ਪੀ ਡੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਉੱਥੇ ਅੱਜ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਜੇ ਮੀਟਿੰਗ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਸ਼ਾਇਦ ਆ ਜਾਣ, ਸਾਡਾ ਲਿੰਕ ਲਗਾਤਾਰ ਆ ਉਹਨਾਂ। ਸੋ ਤੀਜੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿਹਤ ਸੇਵਾ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ, ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਣ ਸਿਵਲ ਹੋਸਪਿਟਲ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਗਏ ਸਿਵਲ ਸਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਉੱਧਰ ਡਿਪਟੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਜੋਤੀ ਸ਼ਰਮਾ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਨਸ਼ਾ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਮਨ ਬਣ ਜਾਏ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਹੋਣਾ, ਜਿਹੜੇ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਪੀਣ ਵਾਲੇ ਨਸ਼ਾ ਹੈ ਉਹ ਲਾਜ਼ਮੀ ਵੀ ਸਿਹਤ ਸੇਵਾਵਾਂ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਸਕਦੀਆਂ, ਉਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਗੱਲਬਾਤ ਰਾਹੀਂ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਉਣਗੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ, ਆਏ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਪੰਚਾਂ ਦਾ, ਸਰਪੰਚਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਆਈਆਂ ਰੁੜਕਾ ਨਿਵਾਸੀ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਜੀਆਂ ਕਰਦਾ ਆਉਣ 'ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਵੀ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪਵਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਾਸ ਕਰਨਗੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜੀਆਂ ਹੈ, ਅਤੇ ਨਗਰ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਜੀਆ ਆਖਿਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਰਦਾਰ ਪਰਮਜੀਤ ਪਰਮਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਾਰਡ, ਟਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਤੋਂ ਉੱਘੇ ਪੱਤਰਕਾਰ
इतने अपने समय विचों बड़ा कीमती समा कढ के पहुंचे है। उन्होंने थोड़े विचार में बहुता समा नहीं रुकना चाहता, पर एक बेनती करनी चाहता कि जेडे भी सज्जन पैलेस के अंदर एंटर हो चुके है वो कृपा करके आपो अपने थां ते सीटां उत्ते बैठन की कृपालता करियो। चाह चल रही है लेकिन मैं एक रिक्वेस्ट करनी है कि चाह जरूरी नहीं, आए हुए जेडे साडे मुख बुलारे ने मेहमान ने उन्हां दीआं विचारां जिहड़ियां ने वह बहुत जरूरी है। इसलिए हो सके तो आपो अपने फोन जिहड़े ने वह कुछ समय लई साइलेंट कर लियो जां उन्हां दी आवाज़ जिहड़ी है वह उस नूं कंट्रोल कर लियो तां कि उन्हां दी गल करन ते तुहाडे सुणन दे विच कोई किसी किस्म की दिक्कत ना आवे, क्योंकि एक एक उन्हां दा शब्द एक एक बोल जिहड़ा है वह बड़मुला है कीमती है। तो मैं सारे बेनती करांगा कि जिन्होंने चाह पी ली वो कृपा करके सीटां ते बैठने की कृपालता करियो, तो कोई भी आपस में गलबात उन्ने समय लिए जरूर संकोच कर लियो। तो आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद। तो मैं हम बेनती करांगा बड़े अदब सत्कार सहित सत्कारयोग श्रीमान सरदार परमवीर सिंह जी वाक उस स्टेज पर आउट ते अपने विचार जड़े ने नशे प्रति कि इस नशे की दलदल तो आप किवें बच सकते हैं, एक चंगे समाज की किवें सिरजना की जा सकती है, उन्होंने विचार जुड़न की कोशिश करिए जी। सत्कारयोग श्रीमान सरदार परमवीर सिंह जी वाह। बहुत ही सत्कारयोग अज के इस समागम के विराजमान सारिया शख्सियतां, तुसी सारे मेरे लिए खास हो। स्टेज वालों तो भी बढ़ के थोड़ा सत्कार है जोड़े वर्दी पा के बैठे, क्योंकि स्टेज वाले सारे नज़र आते हैं, तुसी नज़र नहीं आते पर तुसी दिल चो। मैं एक गल पहला दस दिया, जे आवाज़ सुन च कोई दिक्कत हुई तो दस दियो। आवाज़ आती है जी, ठीक समझ आई जाती है जी। मैं 5 to 10 मिनट के नबेड़ देना, बहुत लंबा काम नहीं लेना जी, मेहरबानी। पहली गल कि मैं कोई एक्सपर्ट नहीं, मैं कोई माहिर नहीं, मैं एक छोटा जा पत्रकार, पर मैं हर एक खबर नूं अपनी ते थोड़ी सांझी अख दे विचों वेखण दी कोशिश करदा। जदों कोई पुराना बजुर्ग गल्लां सुणाउंदा, वह कहिंदे जी असीं तड़के उठ के जांदे हुंदे सी, खेत बौंदे सी। बीबियां कहिंदियां जी असीं तड़के उठदियां सी, पठा दत्था करदियां सी, मधाणी चलाउंदियां सी। उदे तो बाद की हुंदा सी, उदे तो बाद लस्सी दुध मक्खण सारा कुछ चलता सी, जानी वो सारिया चीज़ा की सी। कम करना साडे शरीर नूं तंदुरुस्त रखता सी, चंगा खाण पीन सानू ताकत दिंदा सी। फिर गुरु घर दे विचों स्पीकर की आवाज़ आनी, स्पीकर दे विचों आवाज़ आनी, पाठ चलना, गुरबाणी आनी। उदे तो बाद जे किसे कथावाचक ने लगना तो उन्होंने सानू यह दसना कि भाई पंजाबी वो पंजाबी ने, ढाडियां ने दसना कि पंजाबी वो पंजाबी ने जो अबदाली वर्गे दूरों आते सी, सारे भारत के लुटा खोह करते मुड़ के असी कुड़ियां छड़ाते, असी लुट खोह का माल घरों घरी मुड़ के पहुँचाते कि भाई ये थोड़ा लुट के लैके चलते। असी कि 4 बंदे पंजाबी बैठ जाइए, बीबियां बैठ जा, बंदे बैठ जा, असी बैठ जाइए। असी बहुत बारी गल करते असी पंजाबी आ ते असी पंजाबी आओ, पर असी पंजाबी हुण आ कित्थे गए? सब तो वड्डा सवाल पहचान करन दा, सब तो वड्डा सवाल दूसरे की गल सुणन दा। कोई लीडर कह जावे कि इन्ने परसेंट पंजाबी नशे करदे, असी तत्ते हो जाने हैं। कोई पत्रकार रिपोर्ट छापदा है कि भाई इन्ने परसेंट पंजाबी नशा करदे, सानू गुस्सा आउंदा, क्यों कहिंदे हो? चाहे वह परसेंटेज थोड़ी जी घट हो, गिनती थोड़ी जी घट हो, पर असी माड़िया चीज़ा कर लग पे। असी हथी काम छड़ दिता, असी चंगा खाना छड़ दिता, असी नशियां का सेवन कर लग पे। कोई बोल के दसदा तो कोई नहीं दसदा, ये गल सच है। असी घर नूं हो गए, बाबे नानक ने सानू घरों बाहर नूं तोरिया सी कि भाई चंगी गल है बाहर जाके करनी है, जे को माड़ी गल है तो उन्हूं आपां सारिया ने खत्म करना, नबेड़ना, उदा कोई ना कोई आपां हल लभना, समस्या खड़ी नहीं रहती। नहीं पर जदों आपां घर नूं आ गए
एजेंट क्यों लुटी जाते हैं सानू। वो चुप करके कहिंदा बीबी रुपया 15 लाख लगेगा पर दसी ना किसी नू। असी चुप करके बुक्कल दे विच भोर भोर के गुड़ खाई चले कि साडा मुंडा साडी कुड़ी पहुंचे असी गुआंढियां नू नहीं दसना। पता उदों लगता जदों न्याणा जेल चुंदा ते असी घर बैठे अखां च घसुण दे के रोंदे। असी दूसरे नाल गल करनी छड्ड दित्ती। मैं बधाई दिंदा नशा विरोधी फ्रेंड रुड़के आलियां नू, तुसी मोड़ी कड्डी है ਇਹ ਪਿੰਡ ਵੱਸ ਜਾਣਾ। ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੱਖ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੱਖ ਵੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਵਰਦੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਕੌਣ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ। ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣ ਦੀ ਆਸ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਵਰਦੀਆਂ ਨਾ ਪਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ 15 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਕਿ ਆਇਓ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਵਿਆਹ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਨਿੱਜੀ ਸਮਾਗਮ ਰੱਖਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਬੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਲੋਕ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਓਨੀ ਦੇਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਆਉਣ ਤੋਂ ਕੋਈ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸਮੱਸਿਆ ਕਿੱਥੇ ਹੋਈ? ਨਸ਼ਾ ਬਣਿਆ ਚਾਹੇ ਸਰਹੱਦੋਂ ਪਾਰੋਂ ਆਇਆ, ਚਾਹੇ ਸਾਡੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ 'ਚ ਬਣਿਆ, ਨਸ਼ਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਸਪਲਾਈ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਨੌਜਵਾਨ ਉੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪਏ, ਚਾਹੇ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਲਾਈ ਲੱਗਦਾ, ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਕੁਛ ਵੀ ਕਾਰਨ ਹੋਣ, ਅਸੀਂ ਨਸ਼ਾ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ, ਚਾਹੇ ਪਿੰਡ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਰਦਾ, ਚਾਹੇ 100 ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਉੱਥੇ 4 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਨੇ। ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਟੀਮ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚੋਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਂਭੀ ਕਿ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਤਸਕਰ ਵੜਨ ਦਿੰਦੇ ਪਿੰਡ 'ਚ, ਅਸੀਂ ਤਲਾਸ਼ੀ ਲਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ। ਤੀਸਰੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਆਮ ਬੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਮ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਸ ਨਸ਼ਾ ਵਿਰੋਧੀ ਫਰੰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜੁੜੇ, ਸਾਡੀ ਕੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ? ਵੀ ਬੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਅਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਵੀ ਬੈਠੇ, ਸਾਡੇ ਇਕੱਲਿਆਂ ਦੇ ਕਰਨ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਣਾ ਜੀ? ਸਾਡੇ ਇਕੱਲਿਆਂ ਦੇ ਕਰਨ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਹੋਣਾ। ਕੋਈ ਉੱਠੇ, ਕੋਈ ਜਥੇਬੰਦੀ ਬਣੇ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਕੁਛ ਕਰਨ, ਆਫਿਸਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕੁਛ ਕਰਨ, ਫਿਰ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਪਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਘਰੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਅਸੀਂ ਗੁਆਂਢੀ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ, ਪਿੰਡ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਕੁੰਡਾ ਲਾ ਲੈਂਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਸਾਡੇ ਗਲ ਪਊਗਾ? ਗਲ ਹੀ ਪੈ ਚੱਲਾ, ਘਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਢਾ ਦੇਣ ਲੱਗਾ। ਅਸੀਂ ਦਸਮੋਂ ਹਟ ਗਏ, ਅਤੇ ਪਤਾ ਉਦੋਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਗੁਆਂਢੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ। ਅਸੀਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜੇ ਆਪਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਕਰੀਏ। ਜੇ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਬੱਚੀ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਭਟਕਦਾ ਫਿਰਦਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਗਲਤ ਪਾਸੇ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਕੁੰਡਾ ਖੜਕਾ ਕੇ ਦੱਸੋ, ਅਗਲਾ ਡਾਂਗ ਮਾਰ ਕੇ ਸਿਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਾੜ ਦੇਣ ਲੱਗਾ। ਹੁਣ ਕਿਹਾ ਕੀ ਗਿਆ ਸੀ, ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਸਦੀਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਆ ਕੇ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਨੇ ਗੋਸ਼ਟੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ, ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ। ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ, ਅਸੀਂ ਚਰਚਾ ਕਰਨੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਰੁੜਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕਈ ਪਿੰਡਾਂ ਦੀਆਂ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਆ ਗਈਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਨਸ਼ਾ ਬੰਦ ਹੋ ਕੇ ਰਹੂਗਾ, ਪੰਜਾਬ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਥੱਲੇ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਪੰਜਾਬ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਥੱਲੇ ਜਾਣਾ ਸੀ ਚਲੇ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਉੱਠਣ ਦਾ ਵੇਲਾ, ਪਤੰਗ ਚੜਾਉਂਦੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ, ਪਤੰਗ ਐਂ ਕਰਕੇ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ, ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੰਨੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠਣਾ, ਇੱਥੋਂ ਜਾ ਕੇ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ, ਪੰਜਾਬ ਵਾਲਾ ਪਤੰਗ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ। ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਤੁਣਕਾ ਮਾਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਤੁਣਕਾ ਨਾ ਇਕੱਲਾ ਅਫਸਰਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣਾ, ਨਾ ਸਿਆਸੀ ਲੀਡਰਾਂ 'ਤੇ ਟੇਕ ਰੱਖਿਆ ਬਚਣਾ, ਤੁਣਕਾ ਬਚਣਾ ਸਾਡੇ ਤੋਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ। ਮੈਂ ਪੱਤਰਕਾਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ TV 'ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਅਖਬਾਰ 'ਚ ਲਿਖ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਕਿ ਭਾਈ ਮਾੜਾ ਹੈ, ਅਫਸਰ ਆਪਣੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ, ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਆਪਣਾ ਜ਼ਿੰਮਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਿਭਾਉਣ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜ ਪਵੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਕੀ ਹੈ? ਨਸ਼ਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਹੁੰਦਾ? ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 7 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਦਾ TV ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੇਖੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਉੱਠਦਾ ਕਿ ਭਾਈ ਪਿੰਡ 'ਚ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਵੜਨ ਦੇਣਾ, ਉਹ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰਦਾ ਅਸੀਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਕੁੰਡੇ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਭੁੱਲ ਲੈਣੀ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ। ਅਗਲੇ ਬੰਦੇ ਰਾਹ ਗਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੂੰ ਗਲ ਪੈਣਗੇ, ਸਾਡੇ ਨਿਆਣੇ ਸਕੂਲ ਜਾਂਦੇ, ਕਾਲਜ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਇਕੱਲਿਆਂ ਨੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੌਦਾ ਲੈਣ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਲੱਤਾਂ ਤੋੜਨਗੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੇਣਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ, ਪਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਧਰਨਾ ਦੇਵਾਂਗੇ,
जे आप सारे कट्ठे होके कहांगे कि भाई एक मुठा किसी एक बंदे की उंगली नहीं आऊगी, असी मारे उदो जाने जो कले हो जाने, असी मारे उदो जाने जो अंदर वड़ के कुंडा लाने। मैं एक गल का थोड़े तो वादा लेना, जे मैनू इन्होंने बुलाया मेरे आने का तो इन्होंने मैं बुला का थोड़ा जा मान रखियो, कुंडा अंबा लाना। पर जो ये प्रबंधक जो नशा विरोधी फ्रंट रुड़के दे मैंबर थोनू इस पिंड के लोगों आले दुआले दीआं पंचायतां नूं जदों हाक मारन आवाज मारन कुंडा लाना, पर घर के बाहर होके कुंडा लाना कि भाई मैं आया खड़ा रुक आप कट्ठे होके जाना। जे तो इदा करोगे, जे तो इस तरीके करोगे फ्रंट चलता रहूगा, नहीं तो इन्हों की है कम करे। अज इतने बैठे ने थोनू चाह पानी पिया रहे ने, वर्दियां जिहड़ियां इन्हां नौजवानों ने बनाईयां घरे बह जाणगे, आपो अपने पट्ठा दत्था करनगे, कम करनगे, यूट्यूब देखी जाणगे, फेसबुक दे उत्ते पोस्टां पा देणगे, वधिया वधिया कपड़े पा के टेढ़ियां मेढ़ियां फोटो खिचा लिया करनगे। भाई कोई ताकत नहीं नशा रोक सकती, तुसीं रोक सकदे हो, थोड़ा एक आ रोक सकदा। जे तुसीं एक ना होए, अज जाति दे मुद्दे ते, अज धर्म दे मुद्दे ते, अज दुआबा माझा मालवा इलाकियां दे मुद्दे ते सानू वंडिया जा रहा है। हुण नशा ये तो नहीं देखता कि कौन हिंदू है, कौन सिख है, कौन मुस्लिम है, नशा जात देखता, नशा अंदरों खोखला करता। इस करके सप्लाई उदों तक नहीं रुकनी जदों तक डिमांड ना रुकी। डिमांड कितना रुकनी है, जदों आपां इकट्ठे हो गए। हुण डॉक्टर साहब दसणगे, जिहड़े मैडिकल दे नाल माहिर है उह दसणगे कि भाई किवें ट्रीट करना है बच्चे नूं। जे कोई बच्चा नशा करन लग पए डांगा नहीं मारनियां, उहनूं इदां नहीं कहणा तां नशा करदा, इहनूं खूंजे ला दिओ। मन दिमाग भी कोई चीज़ होंदी है, उहनूं उहदे दिमाग नाल समझणा पैणा कि उहदी मजबूरी की है, शरीर टुटदा कि की हुंदा है। पर सब तो पहला थोड़ा फर्ज, क्योंकि ना तुसीं सारे पत्रकार हो, ना तुसीं सारे डॉक्टर हो, तुसीं इहनां दा साथ देणा। जे तुसीं इहनां दा साथ दिओगे इह कल्ले नहीं रहणगे, जे कल्ले नहीं रहणगे अज दसा पिंडां दा काफला बणूगा, कल नूं सौ दा बणूगा, 13,000 पिंड है पंजाब दा। तुसीं अंदाजा लाओ, कदे किसी ने सोचिया सी कि अंग्रेज भारत छड्ड के चले जाणगे? आ किड्डी कु दूर है खटखट कला इत्थों। मैं कहना कि जिहड़ा बंदा नशा तस्कर की सपोर्ट करता शर्म आनी चाहिए उहनूं, अद्धे घंटे की बात नहीं खटखट कला की। तो जे असीं चिट्टा जेबां दे विच पा के पैकटां दे विच पा के तुरे फिरीए तो मुड़ के भगत सिंह जिंदाबाद के नारे लाई जाइए तो वड्डी शर्म की गल तो कोई नहीं। की करना कोठियां नूं, आ वड्डियां वड्डियां कारां रगड़ के गोडियां ते लाउणियां, सूटां नूं बीबीओ की करांगे ते कोट पैंटां नूं बंदे की करनगे? जे घर दे विच मुंडा जां कुड़ी संगलां दे नाल बन्न के रखणा पिया, सारा कुछ छड्ड दिओ, विआहां ते खर्चा छड्ड दिओ, बहुता वड्डा करना थोड़ा थोड़ा करो, कोठियां ते खर्चा करना छड्ड दिओ। जिन्हां ने कोठियां च रहना है सब तो पहलां उहनां नूं सांभ लईए, ते उहदा इक्को ही सूत्र, इक्को ही फार्मूला एक होणा। जदों कोई तस्कर दा पता लगदा है, जदों किते सैमीनार करना है, जे किते प्रशासन नूं मिलना पैंदा है, किसे लीडर नूं मिलना पैंदा है, कंप्लेंट करनी पैंदी है, समूहिक उहमें 200 सिग्नेचर हो, 200 एक बंदा ना होवे, एक बंदे दीआं लत्तां तोड़ लैणगे, दो दीआं तोड़ लैणगे, 200 बंदे दीआं 400 लत्तां नहीं तोड़ सकदे। इह धरती शहीद आजम भगत सिंह दी धरती है, यह धरती गदरी बाबिया की धरती है। तुहाडे तां आले दुआले खेतां च घूमदे हुंदे सी गदरी बाबे, ते अज चिट्टे दे तस्कर घूमण, यह किवें हो सकता है? किन्नी क देर न्याणियां नूं आपां इस करके विदेशां नूं तोड़दे रहांगे कि भाई इत्थे नशा बहुत है, नशा कनेडा च भी हैगा, नशा अमरीका च भी हैगा। बच्चे नूं बीबियां खास तौर पर, तुसीं बच्चे पालदे हो, कल्ला बच्चे नूं आइलैट्स ना कराओ, कल्ला बच्चे नूं स्कूल ना भेजो, बच्चे नूं भले बुरे की पछाण करनी बनाओ, चाहे इत्थे रहे चाहे कनेडा च जाए, उन्हें पता तो भी मैं चंगे बंदे नाल तुरिया फिरदा कि माड़े बंदे नाल। असीं इत्थे तां बच्चे नूं खंड लैण भी नहीं भेजदे, तो उत्थे सोचदे हां कि भाई पीआर कार्ड लैके बच्चा सारा कुछ ठीक कर जूगा, उत्थे भी गलत हत्थां चढ़ जांदा। सो एक बार फिर मैं प्रबंधकां दा धन्नवाद करदा, यह लाइनां लिखणियां सौखियां नहीं, घरों बाहर निकल के पल्लों पैसे खर्च के ये फ्रंट बनाने सौखे नहीं, यह भी चिट्टे कुर्ते पजामे पा के किसी बंदे लीडर के मगर तुरे फिर सकते सी। पर तुसी पहल कदमी की, मैं सल्यूट करता थोनू सारिया नू, ते नाल दी नाल तुसी वर्दियां पा के बैठे हो, तुसी हीरो, तुसी वर्दियां पा के बैठे हो, अज दी महफल दे मुख मेहमान तुसी हो, सानू तो सौ फिया भी मिल गया। मैं उम्मीद करता कि रुड़के दी धरती तो लग्या जाग ये सारे पंजाब दे विच दही बन के खिंडरूगा, ते तुसी इहदा साथ दिओ। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी।
नगर चंडियाला तो सरपंच साहब सत्कारयोग मगर पलण दी सरपंच साहब दी ओ अपने विचार तुहाडे नाल सांझे करनगे। इहनां तों बाद मठड्डा कलां तो सरपंच साहब कांती मोहन जी वह भी पंचायत समेत इत्थे पहुंचे ने। मैं उन्हां नूं बेनती करांगा कि इहनां तों बाद वह अपनी विचार सांझी करन और उस तों बाद जो सेहत विभाग तो साढ़े ऑफिसर साहबान पहुँचे हुए ने उन्होंने भी तुहाडे रूबरू करना है और प्रशासन उन्होंने भी तुहाडे रूबरू करना है और अपनिया विचारां दी सांझ इसे तरीके नाल चलती रहेगी। तो हुण मैं बेनती करांगा सत्कारयोग सरपंच साहब नगर जंडियाला, क्योंकि जंडियाला नगर जिहड़ा है मंजकी जिन्हों आख्या गया है तो वाकया ही मंजकी का गढ़ है और पूरे इलाके नगर रुड़का कलां वांग जंडियाला नगर की गल जिहड़ी है वो पूरे इलाके स्वीकार की जाती है। तो मैं उन्होंने जिते जिया आखदा हाँ तो नाल ही मैं उन्होंने बेनती करांगा कि उस स्टेज पर आ के जो भी अज के इस सैमीनार इलाके तो आए हुए सज्जन ने उन्होंने रूबरू हो सत्कारयोग सरपंच साहब मक्खन पलण जी झंडिया। अज के इस सैमीनार के साथ मुख्य मेहमान परमवीर सिंह पाठ जी और नशा विरोधी फ्रंट के जिन्हें भी सज्जन तुम इतने इकट्ठे हुए हो मैं सारों को सब तो पहला तो मुबारकबाद दिता है। मुबारकबाद इस गल लई दिंदा आ कि जिहड़ी मिसाल रुड़का कलां दे विच नशा विरोधी फ्रंट ने जगाई सी ये मिसाल पूरे पंजाब दे विच पूरे पिंडां दे विच कल्ले कल्ले घर दे विच जगूगी। इहदे लई तुसीं बधाई दे पात्र हो। अज लोड़ इस गल दी आ कि असीं कहिंदे आ कि भगत सिंह बने पर साडे घर चो ना बने, पर लोड़ इस गल दी आ कि अज जिहड़ा ये फ्रंट बनिया आ पिंडां दे विच लोग डरदे आ कि इहो जिहे लोकां नाल असीं मत्था नहीं लाउणा, असीं अपने बच्चियां नूं बचाउणा आ। पर जदों गुआंढी का बच्चा लगता आ उदों सानूं दुख नहीं हुंदा, जदों साडे घर च हुंदी प्रॉब्लम उदों असीं इह कहिंदे आ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਅੱਜ ਲੋੜ ਆ ਕਿ ਆਓ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਹਮਲਾ ਮਾਰੀਏ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੋਰੋਨਾ ਕਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਕੰਮ ਕੀਤਿਆਂ ਘਰ ਘਰ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਰੋਟੀਆਂ ਹਰ ਅਨਾਜ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, कोई भी अपने इस एरिए दे विच घर दे विच कोई पिंड कोई घर इहो जिहा नहीं होना जिहड़ा कह दे कोरोना काल दे विच मैं भुखा सुत्ता सी मैनूं रोटी नहीं सी मिली। जे असीं लोकां दी इन्नी सेवा कर सकदे आं कि कोरोना काल दे विच असीं नाके लाए पिंडां दे विच बाहरले किसे बंदे नूं नहीं वड़न दित्ता कि साडा पिंड दे विच कोई कोरोना दे नाल कोई मौत ना हो जावे। इह बीमारी जिहड़ी आ कोरोना तों वी माड़ी बीमारी आ। कोरोना काल तों तां असीं लोगों नूं बचा लिया पर जिहड़ी ये बीमारी आ ये बड़ी मिठी जहर आ जिहदे नाल जिहनूं लग जांदी आ हौली हौली उह घरां दे घर बर्बाद हो जांदे आ। असीं देखदे आ डाक्टर साहब इत्थे बैठे अपने विचार देणगे। मेरे नगर जंडियाले तों नकोदर दे विच सवेर नूं बसां भर के जांदियां आ जिन्हां ने नशा छड्डना आ उन्हां नौजवानां नूं पुछीदा आ ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ 2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਗੋਲੀ ਖਾਂਦੇ ਨੂੰ, ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਨਸ਼ਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਅ ਜੀ ਜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਆ 400-500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਆਉਂਦਾ ਆ, 5-10 ਰੁਪਏ ਟਿਕਟ ਜਾਣਦੇ ਆ ਤੇ 10 ਰੁਪਏ ਆਉਂਦੇ ਆ, 2 ਗੋਲੀਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਖਾ ਲਈਆਂ ਤੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਐਨ ਅੱਖ ਕਾਇਮ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਪਰ ਉਹ ਨਸ਼ਾ ਤਾਂ ਛੱਡਦੇ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਅੱਜ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆ 120 ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਵੀ 120 ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਪਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਕਿ ਉਹ ਨਸ਼ਾ ਛੱਡ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਉਹ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਗੋਲੀਆਂ ਖਾਣ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਆਣ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ,
चोरियां करते हैं, लोगों के घर का समान चुकते हैं, फिर करते करते अपने घर तो शुरू करते हैं। ये लोड़ इस गल की आ, आप सारे लोग, मैं खास करके दुआबे के लोगों जेडे पिंड साडे गदरी बाबिया के पिंड साडे जोधिया के पिंड जिन्हां पिंडां दे नां दे नाल जाने जाते हैं, अज उन्हां पिंडां दे जदों नौजवान नशा करके जाते हैं ना, तो मन में दुख हुंदा है। असीं टूरनामेंट कराउंदे आ, असीं टूरनामेंट के विच देखिया जंडियाले का बड़ा वड्डा कबड्डी कप हुंदा है, जदों दूजे दिन ग्राउंडां साफ कीतियां उत्थे सानूं सरिंजां मिलियां, सानूं सुईयां मिलियां, बड़ा मन में दुख होया भी असीं लखां रुपये लोगों के इकट्ठे करके लोगों को नशे तो रहित करने टूरनामेंट कराते हैं, पर जोड़े खेलते हैं वो भी नशा करके खेलते हैं। लोड़ इस गल की आ कि आओ जे असी नौजवानों स्पोर्ट्स न जोड़िए, उत्थे भी नौजवानों कहिए कि किसी ने भी कोई नशा करके नहीं खेडना, नशे तो रहित होकर खेडना आ। मैं रुड़के नौजवानों को बधाई दिता हाँ, तुम बधाई के पात्र हो, तुम जरा ये मोहलिया कतारा के खड़ के जी लड़ाई शुरू की आ, और मैं इस गल का तुम्हें यकीन दवाना हाँ कि जी मशाल तुम जगाई आ, यह मशाल कले कले घर कले कले पिंड जरूगी। सारा का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।